आज इस फैन को रिपेयर करते हैं। ये चलते चलते बंद हो गया। अब इसको खोलते हैं। खोलने के बाद इसको देखते हैं क्या हुआ, फिर रिपेयर करते हैं। लीड शॉर्ट निकली है। ये लीड शॉर्ट चेंज होके फैन चालू हो गया। पंखा चालू, पंखा बन के कंप्लीट लीड चेंज हो गई। ये चल रहा है पंखा।